रहा है मेरे को, उसने चुंटियाँ काट रही हैं पीछे से। भाई हमने तो कुछ किया भी नहीं, इसकी जान निकल गई है। गाइस यार ये बंदा हमारी बाइक से उतर गया था, मैं नहीं जाऊँगा, मैं नहीं जा। भाई उस लड़की उधर ने दबा दिया था। गाइस ध्यान से देखो, ओ माइट वाले बच्चे, माइट वाले बच्चे। वो यार पहुँच चुके हैं इन द कॉलेज। वो देख लो सामने हमारा पोस्ट। और हेलो गाइस, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल। और यार इसी के साथ करते हैं अपने इस ब्लॉग को स्टार्ट। बाकी देख लो मैं ग्लव्स डाल के हो रहा हूँ रेडी। आज यार हम ना आपको ना अपने कॉलेज का टूर कराएंगे एक छोटा सा। बाकी ये हमारे सरदार पाजी भी आ गए हैं, मैं इनको भी ले जाएंगे साथ ही। तो अपनी बाइक थोड़ी धुलाई हमने। ओ भाई ये फटा हुआ एग्जॉस्ट गया आगे। बाकी देख लो मैं हो गया हूँ रेडी, चाबी साथ, तो भी बैठ जा। वैसे पीछे से आ रहा था, डर गया था ये थोड़ा सा। मैं अब नहीं डरना, अब जाएंगे हम आराम से। हाँ ये हमारी बैग है नहीं तेरे पास? बैग पास ही रखियो, उसमें बड़ा सामान ही। बाकी यार आज कैमरा थोड़ा ना टेढ़ा लग रहा है मेरे को। चलो फिर, वाइज़र हो गया मेरा बंद, बाइक को उड़ाना स्टार्ट। पिछला डर रहा है, पिछला डर रहा है मेरे को, उसने चुंटियाँ काट रही हैं पीछे से। मज़ा आता है पीछे बंदा डर रहा हो। एक मिनट गाइस, अपने इसका वो लेते हैं, क्या बोलते हैं उसको यार, एक्सपीरियंस कैसा फील हुआ? तो भाई तेरे को कैसा फील हुआ? भाई जान निकल गई। भाई हमने तो कुछ किया भी नहीं, इसकी जान निकल गई है। आत्मा रोड पे दिख रही थी मुझे। अब देख ले भाई, हमारा YouTube पे ग्रो करना कितना मुश्किल है। ओ यार कॉल आ रही है किसी की, थोड़ा पीछे हो। भाई मैं नहीं जाना तेरे साथ। जाओ भाई, पैदल ही जाओ। भाई तो चला नहीं रहा, तू उड़ा रहा है भाई, वो हवा में उड़ा रहा है। भाई सोच ले अभी ये 1.5 रुक जा। गाइस यार ये बंदा हमारी बाइक से उतर गया था, मैं नहीं जाऊँगा, मैं नहीं जा, डर गया बेचारा। ऐसे देख ले भाई, हमारे यूट्यूबर का कितना मुश्किल है ग्रो करना। इतना खतरनाक कंटेंट लोगों को बना के देंगे, लोगों को फिर भी पसंद नहीं आएगा, बट तेरे ऐसे लोग डरेंगे। चल बैठ फिर से। भाई इकट्ठे ही 4-5 गियर लगा दिए थे। वो भाई ये खतरनाक ऑटो है, इससे बच के, मत्था पड़ेगा नहीं तो किसी का। सारा कुछ नहीं है ना। बाकी गाइस हम हो चुके हैं अपनी राइड के लिए रेडी। आज यार मैं तो आपको बताना भूल ही गया, हम जाएंगे अपने कॉलेज और हम आपको, ओ यार मेरी यही नहीं बंद की है नीचे से। हो गया, टेंशन ना लो भाई, तुम हमारे साथ आए हो। यार यहाँ से ऊपर भी जा सकते थे हम लोग, आगे से ही जाएं, बट वो रोड बड़ा ख़तरनाक है, उधर के लोग सही नहीं है। ऐसे आगे का रोड है, बट यार यहाँ के लोग ना मेरे को बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, क्योंकि ये रोज़ सही से गाड़ी नहीं चलाते यार, आगे पीछे देखते ही नहीं है। मतलब यहाँ के थोड़े नूब के एकदम ज़ीरो टाइप के लोग हैं, तो मेरे को तभी यहाँ पर जाने का मन नहीं करता। और मैं यार आजकल कॉलेज भी कम ही जाता हूँ यार, मन ही नहीं करता वहाँ पर जाने का। तो इस एरिया में आज मैं काफ़ी दिनों के बाद आ रहा हूँ, तो आ रहा हूँ तो मैं वीडियो बना ही लेंगे। बाइक भी
उड़ा ही लेंगे। भाई किसी से पंगा नहीं। वो लग रहा है माँ हाँ इतनी स्पीड में है, चश्मा उतरता हुआ आ रहा। भाई जेब में डाले उसको। यार चुभ रहा है मेरे को यार कुछ, मेरे फ़ोन की पिन ना ख़राब हो जाए यार। पहले भी फ़ोन ऐसे मेरा ख़राब हो गया था यार, वो हेडफोन वही चक्कर, पहले भी इसी पे ज़ोर पड़ता था तो टूट ही गया था वो। अब ठीक, चल ठीक है। अब अभी टाइम कितना हुआ है? ओ भाई रोड एकदम न्यू डाल दी है यहाँ पर, पहले पूरी टूटी हुई थी। रोड एकदम मस्त बना दिया, मज़ा आएगा यहाँ पर भगाने का। बस एक चीज़ रहेगी खड्डा, ये वाला, इसको क्यों नहीं भरा? पैसे कम बढ़ गए। इसका जिद पड़ गई थी इनकी क्या? फ़ोन डाल लो जेब में, वो बाइक को पकड़ लो हाथ में। गाइस आप लोग तो राइड को एंजॉय कर रहे ही हो, बट आप सब लोगों से ज़्यादा मेरा पीछे वाला पिलियन जो है वो राइड को एंजॉय कर रहा है। हाँ पूरे डर का माहौल बना के रखा उसने पीछे। भाई राइड को एंजॉय करते हैं और देख ऐसे करके एंजॉय है। ओ भाई भाई कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? भाई आजकल ना बाइक की साउंड भी काफ़ी अच्छी हो चुकी है यार। वो ये क्या भाई, इधर भी इलेक्ट्रिक बसें चलती हैं, कॉलेज के बच्चे जाएंगे इनके अंदर। आंटी नहीं जाएगी आराम से भाई। भाई हम ऐसे लहराते हुए जा रहे हैं, ऐसे ऐसे ऐसे, सांप बना दे सांप। पीछे से बोल रहे सांप बना देंगे सांप। भाई मेन रोड से ही जाएं या मल्ले में जाएं? फिलहाल तो मेरी बोलती बंद हो। हाँ फिलहाल तो तूने मेरी बोलती बंद कर दी इतनी। नहीं मैं बोल रहा हूँ जाएं किधर, मेन रोड से जाएं या मोहल्ले के अंदर से जाएं? बट मोहल्ले के अंदर यार बड़ी सुंदर लड़की होती है कसम से। मोहल्ले के अंदर चल गए। हाँ मोहल्ले के अंदर चल गए। हाँ भाई उधर मैं एक बार जब स्टार्टिंग में बाइक ली थी ना, नहीं मैंने, तो मैं गया था भरावा, इतनी सुंदर लड़की भाई, इतनी बड़ी ज़्यादा सुंदर थी कसम से। उसके बाद मैं हर टाइम इस साइड से ही गया, बट मेरे को आज तक वो मिली ही नहीं। वो भी छतरी डाल के भाई, धूप में उसने छतरी पकड़ी थी। आज तू है साथ, क्या अब तक मिल ही जाए। आगे से यहाँ से गाइस लोग हम यहाँ से मुड़ेंगे यार। वी आर ऑन ए मिशन टू फाइंड ए गर्ल, नो टू फाइंड ए ब्यूटीफुल गर्ल। आई से हम ओनली वन टाइम। अब यार पता नहीं मिलेगी, मुझे लगता है किसी के घर में आई थी शायद एज ए रिलेटिव। यहाँ से जाएंगे घर लड़कियों के मोहल्ले में, बट ये रोड टूटी है यार। यही बढ़िया बात। हाँ यही बढ़िया बात है। क्या बोल रहा है? रोड टूटी हुई है, यही बढ़िया बात है। बस वो लड़की मेरे को इधर मिली थी, वो प्रावा इसको उसको इधर ने दबा दिया भाई। भाई उस लड़की को उधर ने दबा दिया था। गाइस ध्यान से देखो यार, वो देखो नहीं ये सरदार है। गाइस यार मुझे ना ओए मुझे पूरा डाउट लग रहा है किसी एक खड्डे में किसी उसको ना दबा दिया है गाइस यार, क्योंकि वो थी बड़ी ज़्यादा सुंदर, तो उसके पीछे बड़े ज़्यादा लोग आते होंगे, तो लोगों ने उसको उसके लिए खड्डा डाल दिया कि आएगी इसके अंदर गिरेगी। ये पक्का कोई नहीं, यहाँ पर पक्का कोई मेरे जैसा लड़का होगा, कहता है मैं खड्डे बिछा दूंगा, पक्का आएगी किसी ना किसी में गिरेगी।
गाइस हम पहुंचने वाले हैं अपने कॉलेज के पास और बाइक कुछ ज़्यादा ही मशर रही है। बस हम लोग इन खड्डों से ही मज़ा नहीं आता इन खड्डों में यार। साला स्क्रीन लाइटें ही मार रहा है और कुछ भी नहीं कर रहा है। 2-3 लाइटें फेंक गया, हमें बेइज्जती हो गई यार। ओ माइट वाले बच्चे, माइट वाले बच्चे। माइट वाले बच्चे मिले। बट गाइस हमें देख लो भाई, कोई यूनिफॉर्म नहीं है, कोई कुछ नहीं, ऐसे ही जा रहे हैं भाई। फिर हम सीनियर तो हैं अब, सुपर सीनियर। और है कोई माइट का बच्चा दिखा तेरे को? और ये हम स्लो होते हुए यार, मैं थक गया यार। बाइक में पावर है यार खतरनाक वाली। 2 बंदों को बिठा के। ओ यार तेरे को बोला था एटीएम देखना कोई। कुछ भी याद नहीं रहा। अब कोई इधर इधर आगे होगा कोई? इधर ही है ना। कहाँ पर? हाँ कहाँ पर होगा? आगे आगे चल आते टाइम देखेंगे। इधर ही है। रास्ते में पड़ता है, पता था। साउंड मस्त है नहीं? अभी भाई सब कुछ स्टॉक है, कुछ चेंज नहीं किया है। अब अगर इसमें इतना सा भी चेंज कर देंगे, सोच कि साउंड कहाँ पहुँचेगी। वॉइस इसने पकड़ा, देखो कहाँ से है। कहाँ पहुँचेगी इसकी साउंड। ये ECU पे है CDR? हाँ CDR है या ECU है? क्या? इसका ECU के ऊपर चलती है ये ECU है ना? ECU रीमैपिंग कराएंगे इसकी। रीमैप करा फिर पुत्र 200 की स्पीड में तू उड़ जाएगा पीछे से भाई। इसका तो रीमैप। और गाइस यार फाइनली वो यार पहुंच चुके हैं इन द कॉलेज। वो देख लो सामने हमारा पोस्टर, और ये हम लोग अपनी बाइक पे। तो हम यहाँ से जाते हैं अंदर, और अंदर का आपको व्यू दिखाता हूँ थोड़ा क्या सिस्टम है। कि अपने भैया को मिल लेते हैं यहाँ पर, इसके बाद छोड़ देते हैं। चल। और गाइस यार ये इन्होंने हमें ना पैदल भेज दिया यार। वो हमारी बाइक को देखो, दिखाता हूँ जूम करके यार। हम कॉलेज के बंदों को इन्होंने ऐसे रोक दिया हमें, तो हम जा रहे हैं भाई पैदल। यार आपने एक और जगह दिखाता हूँ। ये कहाँ के वो पेड़, वो देखो वो पेड़, ये पेड़ वही है नहीं जिधर हम आँख नहीं उतारते थे। और एक लड़की ने हमारी शिकायत लगा दी थी। ये वही पेड़ है। बाकी हम आपको पूरा कॉलेज दिखाते हैं अंदर जाके क्या क्या चल रहा है। भाई इन्होंने हमें कॉलेज के बंदों को ही रोक दिया बाहर यार। ये गलत बात है यार बड़ी ज़्यादा। ये देखो मेरी परछाई दिख रही है, ये तेरी भी दिख रही है। गाइस यार मुझे लगता है शायद यहाँ पर ना कोई फंक्शन की तैयारी हो रही है। मैं खुद नहीं कॉलेज आता था, मेरे को खुद नहीं पता था। बाकी यार जब वापस आएंगे तो इंक्वायरी करते हैं कि चल क्या रही है सब कुछ। बोल रहे ए साइड नहीं आए हो? गाइस ये देख लो हमारा कॉलेज भाई, अंदर से दिखा रहे पूरा। अंदर की बात, अंदर की डर का माहौल बनते हुए आपके साथ। और गाइस यार ये ना कुछ हमारे कॉलेज के अंदर का व्यू है। यही सोच के यहाँ से निकल रहा हूँ कि आने वाले टाइम में यहाँ पर मेरा फ़ोटो ज़रूर हो, तो उसी के लिए प्रिपरेशन चल रही है। भाई तुम्हारा मेहनत करेगा और यहाँ पर अपनी फ़ोटो लाएगा। गाइस यार अंदर काफ़ी टाइम लग गया, तो अब हम निकल रहे हैं यहाँ से। ये देख लो, ये बाइक की पार्किंग वगैरह थी, यहाँ से निकलेंगे। ये देख लो गाइस यार, लेफ़्ट एंड राइट। अभी तो काफ़ी गंदा है, बट हम यहीं पे बैठ के अपना लंच वगैरह करते थे लंच ब्रेक में। अभी तो बंद है पूरा ये।
और गाइस यार आई होप यू एंजॉय दिस वीडियो। और गाइस यार करते हैं हम अपने इस ब्लॉग को यहीं पर एंड। मिलते हैं आपको एकदम नेक्स्ट ब्लॉग में।